सो गाइस यहाँ पर से बंदो एक कूड़े में बेकार पड़ा हुआ छोटा हेलीकॉप्टर मिलता है। ये बंदा इस हेलीकॉप्टर को अपने घर ले आता है। गाइस आप देख सकते हैं हेलीकॉप्टर कितना बेकार हो। आखिर में बंदा अपने टैलेंट से इस हेलीकॉप्टर को ऐसा बना देगा जिसको देखकर आप हैरान रह जाओगे। सबसे पहले ये बंदा इसके रिमोट के सारे पार्ट्स को खोल लेता है। उसके बाद ये बंदा इस पूरे हेलीकॉप्टर के अलग अलग पार्ट्स को खोल लेता है। उसके बाद ये बंदा इस हेलीकॉप्टर के ऊपर की बॉडी के पार्ट्स को धोता है। उसके बाद ये बंदा इस हेलीकॉप्टर के अंदर के पार्ट्स को धोता है। आखिर में बंदा अपने टैलेंट से इसके अलग अलग पार्ट्स को जोड़कर ऐसा हेलीकॉप्टर बनाकर तैयार कर देगा जिसको देखकर आप हैरान रह जाओगे। उससे पहले अगर आप स्मार्ट हो तो वीडियो करो लाइक, अगर आप हैंडसम हो तो चैनल करो सब्सक्राइब, अगर आप दोनों हो तो दोनों कर दो। सो गाइस आप देख सकते हैं इस बंदे ने अपने टैलेंट से कितना अच्छा रिमोट कंट्रोल हेलीकॉप्टर बनाकर तैयार कर दिया है।